हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। दोस्तों आज हमारे पास एक MI Redmi 5A फ़ोन है। इस फ़ोन में प्रॉब्लम क्या है, इसमें जो हमारा रिंगर का साउंड है वो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, और कभी कभी आता है तो बिल्कुल ही आवाज़ बिल्कुल भी क्रैश होकर आता है, आवाज़ बिल्कुल भी फट रहा है। दोस्तों इस प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स करते हैं, बिल्कुल भी कभी साउंड नहीं आ रहा है और कभी साउंड आ रहा है तो बिल्कुल बेकार आ रहा है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को हमने कैसे ठीक किया है, दोस्तों आप देख सकते हो हमारे यहाँ पे ये जो है एक हमारा आईसी लगा है, ये वाला। दोस्तों इस आईसी को हमने रिप्लेस किया है, दूसरे मदरबोर्ड से निकाल कर इसमें डाला है। ये देख सकते हो आप, इस बोर्ड में से निकाल के हमने इसमें डाला है। आप भी किसी भी अपने पुराने फ़ोन से बोर्ड में से निकाल कर इसमें रिप्लेस कर इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। दोस्तों ये आपका प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। मैंने ये 2-3 फ़ोन है इससे मैं पहले भी किया था, और एक ये फ़ोन आया है इसमें भी किया, तो ये इस वाली आईसी से हमारी ये प्रॉब्लम आती है। और इस आईसी को रिप्लेस करने से या रीबोल करके आप लगा सकते हो। तो हमारी जो प्रॉब्लम है साउंड वाली, Redmi 5 है, 6 है, बहुत सारे फ़ोनों में लगी रहती है आईसी, जिन फ़ोन में होती है उसको रिप्लेस करके आप या चेंज करके अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। देख सकते हो अभी हमारे फ़ोन में साउंड आ रहा है। देख सकते हो। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब